अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। आज की हमारी जो वीडियो है वो इंतहाई अहम और दिलचस्प वीडियो है। आज हम बनाएंगे डीसी यानी सोलर वाला विंडो एसी। इसका तरीक़ाकार आपको मुकम्मल तफसील समझाएंगे। आप नाज़रीन से गुजारिश है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का बटन दबाएं। जैसा कि आप देख रहे होंगे वीडियो में कि ये जो फ़िल्टर हैं ये लग चुके हैं हीट सिंक के ऊपर। इसके ऊपर आपने वाटर शीट कोई लगा देनी है और इसको जो है लॉक करने के लिए हीट सिंक और फ़िल्टर को आपस में जोड़ने के लिए आपने पेच ऊपर लगा देने हैं ताकि ये एक दूसरे के साथ इस तरह जुड़े रहें। इसी तरतीब से जो वीडियो में आपको नज़र आ रहा है आपने इसको बंद करना है ताकि ये हीट सिंक के साथ जुड़ा रहे और ये जल ना सके, क्योंकि अगर आप इसे जोड़ते नहीं हैं हीट सिंक के साथ तो फिर ये जो है जलने का इसका काफ़ी हद तक चांस होता है कि ये जल जाएगा। इस तरह क्योंकि ये जुड़ जाता है इसके साथ हीट सिंक के तो ये जलता नहीं है। इसके बाद आपने 12 वोल्ट के डीसी छोटे फैन जो है वो आपने लेने हैं। ये कंप्यूटर सप्लाई में भी आते हैं, आम मार्केट में भी ये 100-150 का जो है ये पंखा छोटा या इससे बड़े भी आप ले सकते हैं। वो आपको मार्केट से इजी जो है मिल जाते हैं। 100-150 या ज़्यादा से ज़्यादा इनका रेट जो है 200-250 तक होता है जो इससे बड़े साइज़ के होते हैं। लेकिन आपने इसके साइज़ के बराबर के लेने हैं पंखे, क्योंकि अगर आप साइज़ से बड़े पंखे लेते हैं तो फिर वो जो है बाहर से हवा खींचते हैं, फिर वो इसे फ़िल्टर की जो हवा है वो नहीं खींच पाएंगे। आपने इसके बराबर साइज़ के जो है पंखे लेने हैं। तो इसी तरह इन सभी पंखे को आप देख रहे होंगे ये चल रहे हैं। अब हम इसके नीचे जो है पानी का भी सर्कल बनाते हैं कि आपने ये छोटा सा बक्स लेना है या कोई भी बक्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसमें कार का जो छोटा शीशे के ऊपर पानी मारने वाला जो होता है पंप, वाटर पंप, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। आम आप एयर कूलर का वाटर पंप भी जो है आप यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी मनमर्जी की बात है। तो ये देखें ये इस वक्त जो है ये चालू हो चुका है मुकम्मल उसी एसी के डिज़ाइन से, जिस तरह आप आम विंडो एसी देखते हैं उसी डिज़ाइन से जो है ये आपके सामने नज़र आ होगा। इसके वोल्ट एम्पेयर भी आपको नज़र आ रहे होंगे। ये जो है 12 वोल्ट का विंडो एसी आपका बन चुका है जो इंतहाई खूबसूरत भी है और छोटी सी जगह के लिए, छोटी शॉप, छोटी दुकान या आप अपने बच्चों के लिए भी जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप दोस्तों से आखिर में एक बार फिर गुजारिश है चैनल को विज़िट करें। चैनल पर दुनिया की हर काम की अहम मालूमाती वीडियो जो रोज़मर्रा के काम हैं उनके हवाले से जो है तफसील के साथ वीडियोस मौजूद हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को ज़रूर विज़िट करें ताकि आपको जो है रहनुमाई हासिल हो अपने रोज़मर्रा के काम में। आपने किस तरह से अपने कारोबार को सुलझाना है या आपने काम करना है, ख़ास तौर पर मशीनरी के हवाले से, सोलर के हवाले से, इंसानी इस्तेमाल की तमाम चीज़ों के हवाले से वीडियो जो है हमने चैनल पर लगा रखी हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर हम एक वीडियो चैनल पर ज़रूर डालते हैं जो अहम मालूमाती वीडियो है। आप दोस्तों से गुजारिश है चैनल को ज़रूर विज़िट करें और वहाँ पर मौजूद अच्छी वीडियो देखें जो आपकी रहनुमाई होगी। मिलते हैं एक और वीडियो में।